हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय गाइस और ये देखो अबे चुप चुप ना अबे चुप ना। ये देखो हमारा मिठू है। ये देखो मिठू मिठू, अबे तू चुप ना। ए मिठू इधर बा, इकडे बा, इकडे बा। तो उसके बारे में क्या कहना चाहते हो आप लोग? बताओ मिठू, मैं कहता हूँ, आपका मैं वीडियो। कहता हूँ, मैं कहता चुप ना मिठू, कुछ बोलो। नहीं, अबे छोड़ना। छोड़ना। तो ये देखो हमारे पास तो 2 मिठू थे, अब वो सोचेंगे कि 1 मिठू कहाँ पे थे। तो देखो ये दोनों बच्चे थे और ये जब आएगी नहीं तब क्यों क्या हुआ। ये देखो, ये देखो पहले तमाशा देखो। देखो भैया, मैं चुप ना, निकल ऐसे। हाँ तो क्या हुआ कि जब ये दोनों बच्चे थे और दूसरा भी पैरट था और दोनों बच्चे थे तो क्या हुआ कि हमारा दुकान में ना कोई तो आया और 2 बच्चे ऐसे छोड़ के डब्बे में और चला गया। और पता नहीं 2 दिन उनका वेट किया कि आएंगे। मेरे पापा ने जब देखा कि वो अगर ऐसे ही उनको रख दिया तो वो फिर मैंने घुट सफोकेशन से मर सकते हैं। तो फिर वो उनको ले जाए और फिर 2 दिन उनको घर के देखा कि वो आता क्या है, फिर नहीं। तो फिर उन्होंने क्या सोना कि चुप ना। मैंने बताया था कि मिठू नीचे है ऐसा बोल। अबे चुप ना। हाँ फिर क्या हुआ कि हम दोनों फिर वो 2 पैरोट को हमने पाला और फिर पालने के बाद मोटा बाबा ने बोला कि इसको ऊपर छोड़ के आओ। तो हम जब छोड़ के आए तब मेरा ऐसा मूड नहीं था कि उसको जाने का। तो फिर मैं उधर बहुत देर से बैठा, 9 बजे छोड़ा उसको और मैं 12 बजे तक उसकी वेट कर रहा था। एक को ही छोड़ा था क्योंकि एक बड़ा था एक छोटा था और गेट खुल, एक बड़ा था एक और छोटा था। और फिर क्या हुआ कि ये जो पहला बड़ा वाला, ये बड़ा वाला है, ये बड़ा वाला है। हाँ बड़ा वाला, अबे सो क्या। हाँ बड़ा वाला है ना, ये बहुत चटनी करता था और वो छोटा वाला बहुत अच्छा था क्योंकि वो सारी बात मानता था। तो ये जो बड़ा वाला है वो अभी मेरे कंधे पे। और फिर जब उड़ा तब बड़ा वाला उड़ गया और फिर वापस आ गया मेरे पास। तो वो अच्छे से खुश होने लगे और फिर बोल दिया कि हम पालेंगे इसको, ठीक है। उसके बाद हमने इसको पाला और फिर ये बहुत बड़े हो गए। फिर वो दोनों उड़ने लगे, ठीक है, दोनों उड़ने लगे। तो हम दोनों रोज़ सुबह उठते और फिर हम इन दोनों को छोड़ के नीचे आ जाते और फिर हम थोड़ा वेट करते, फिर ये आ जाते दोनों घूम के और फिर हम इसको पिंजरे में डाल देते।